दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं आपको खांसी के बारे में बताना चाह रहा हूँ। ये जो खांसी, खुश्क खांसी होती है ना, दहा खुश्क गला भर जाता, रात को नींद नहीं आती, सुबह उठते हैं फिर दहा खुश्क खांसी से बोलते हैं। तो इसकी मेरे पास बड़ी पेटेंट अपनी ईजाद हुई दवाई है। आप इंशाल्लाह 5 दिन शहद मिलाकर चाटिए, तो खुश्क खांसी जो रात को आपको सोने नहीं देती, बहुत बेहतरीन आपको 5 दिन के अंदर रिजल्ट देखने को मिल जाएगा इंशाल्लाह।